नुस्खा के इस्तेमाल से बगल में खांसी, गले की खराश, दमा, दिक की खांसी, बुखार हो जाता है, भूख का ना लगना, ग़िज़ा से नफरत हो। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम सिकंदर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम SHO। मेरे प्यारे भाइयों, मेरा आज का नुस्खा खांसी और नज़ला ज़ुकाम पर है। सर्दी के मौसम में एक से दूसरे बंदे को खांसी और नज़ला ज़ुकाम हो जाता है और तबीयत ख़राब रहती है। इस नुस्खा के इस्तेमाल से बगल में खांसी, गले की खराश, दमा, दिक की खांसी, बुखार हो जाता है, भूख का ना लगना, ग़िज़ा से नफरत हो जाना, पेट में गैस हो जाना, बदहज़मी में और केरे में ये चूरन ख़ास अहमियत का हामिल है। इस नुस्खा के चंद दिन के इस्तेमाल से पुराना नज़ला ज़ुकाम, खांसी और मैदा के तमाम अमराज का जड़ से खात्मा हो जाता है। मेरे भाइयों, ये एक खासुल खास और मुजरबुल मुजरम नुस्खा है। चलते हैं अपने नुस्खे की तरफ बगैर कोई टाइम ज़ाया किए। नुस्खे के अज्जा हैं, नुस्खे का टॉपिक है खांसी, नज़ला ज़ुकाम। सबसे पहले मेरे भाइयों, आपने लेना है मिल्ठी। मिल्ठी आपने लेनी है 5 ग्राम। नंबर 2 पर आपने लेना है तालीस पत्तर। ये आपने लेना है 10 ग्राम। नंबर 3 छोटी इलायची, ये आपने लेनी है 10 ग्राम। नंबर 4 दालचीनी, ये भी आपने 10 ग्राम लेनी है। नंबर 5 काली मिर्च, ये आपने 20 ग्राम लेनी है। नंबर 6 सुंड, जिसे सूखी अदरक होती है उसको सुंड भी कहते हैं, ये आपने 30 ग्राम लेनी है। नंबर 7 पिपली, ये आपने 40 ग्राम लेनी है। नंबर 8 तबाशीर, ये असली लेनी है आपने 50 ग्राम। नंबर 9 पर सबसे आखिरी चीज़ जो आपने लेनी है वो है जी मिश्री। मिश्री आप ले लें सबके बराबर 320 ग्राम। ये मेरे भाइयों इस नुस्खा के अज्जा हैं। बनाने का तरीका, सब चीज़ों को बारी बारी अच्छी तरह बारीक कपड़ छान करके बारीक पाउडर बनाकर यकजान कर लें। जब ये एक जान हो जाए तो इसको किसी शीशे की बोतल में महफूज कर लें। इसकी खुराक मेरे भाइयों आपने अपनी तबीयत के मुताबिक हस्बे बर्दाश्त लेनी है। 2 से 5 ग्राम तक। अगर ज़्यादा सर्दी है तो गर्म पानी से, और अगर मौसम मोतदिल है, ज़्यादा सर्दी नहीं है, तो ताज़ा पानी से लें।
मेरे भाइयों, ये नुस्खा पुराने से पुराना केरा, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गले में ख़राश होना, एक हफ्ते के इस्तेमाल से इंशाअल्लाह ये चीज़ें जो मैंने बताई हैं बीमारियां, ये जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। ये नुस्खा एक ख़ासुल ख़ास है, एक बार बनाकर इसको ज़रूर आजमाएं। इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसके साथ ही अब मैं इजाज़त चाहता हूँ। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।